गाइज नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त हरमन सिंह। गाइज आज हमें अपने सबकॉन्शियस ब्रेन की एक पावर के बारे में समझना है और इस सबकॉन्शियस की पावर को एज अ अलार्म हम लोगों को यूज़ करना है। जनरली हम जब भी सुबह जल्दी उठना चाहते हैं तो हम लोग किसी वॉच पर, मोबाइल पर या और किसी इक्विपमेंट के ऊपर अलार्म सेट करते हैं और उस अलार्म की मदद से हम अपने डिज़ायर टाइम के ऊपर उठ पाते हैं। पर गाइस अगर किसी दिन आपके पास घड़ी ना हो या आपके पास कोई मोबाइल फ़ोन ना हो या आपके पास अलार्म लगाने के लिए कोई इक्विपमेंट ना हो तो उस दिन आप कैसे जल्दी उठ सकते हैं। गाइस उसके लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो आपको मदद करेगी आपको अपना खुद का अलार्म क्रिएट करने के लिए। इस चीज़ को समझने के लिए सबसे पहले ये समझिए कि जब हमें किसी फंक्शन पे जाना होता है या छुट्टी वाले दिन क्रिकेट खेलने के लिए जाना होता है, किसी मैरिज फंक्शन में पहुंचना होता है और एक दिन पहले ही हम उसके बारे में प्लानिंग करते रहते हैं और रात को हमारा ब्रेन बहुत एक्टिव तरीके से हमें बार बार रिमाइंड कराता रहता है कि सुबह टाइम पर उठना है, सुबह टाइम पर उठना है। इवन आप लोग अलार्म भी सेट करते हैं और उस अलार्म से 5 मिनट 10 मिनट पहले उठ जाते हैं। जब किसी इंपॉर्टेंट मीटिंग के लिए जाना हो, किसी मैरिज फंक्शन के लिए जाना हो, किसी परफॉर्मेंस के लिए जाना हो, किसी गेम के लिए जाना हो, किसी वोकेशन के लिए जाना हो, तो हम लोग जो अलार्म सेट करते हैं अपने मोबाइल पर, उस अलार्म से 10 या 15 मिनट पहले उठ जाते हैं। समझिए यहाँ पर कि हम पहले कैसे उठ जाते हैं। हम रात को सोने से पहले अपने आप से बात कर रहे होते हैं और हम अपने आप को ये बता देते हैं कि मुझे जल्दी उठना है और मुझे जल्दी उस गेम को खेलने के लिए जाना है या उस मैरिज फंक्शन में एंजॉय करना है या उस वेकेशन के अंदर हमें एंजॉय करना है। तो गाइज ये सब चीज़ें आपके ब्रेन को पता लग जाती हैं और ब्रेन को एक रिमाइंडर मिल जाता है और वो ब्रेन आपको पूरी रात रिमाइंडर देता रहता है और 2-3 बारी आपकी नींद खुल भी जाती है पहले और आप घड़ी चेक करके टाइम चेक कर लेते हैं और जो टाइम आपने सेट किया होता है, अपने ब्रेन को बताया होता है, उसी टाइम के अकॉर्डिंग आप 5 या 10 मिनट पहले उठ जाते हैं। आपके वो मोबाइल का अलार्म आपको धोखा दे सकता है पर ये सबकॉन्शियस अलार्म कभी आपको धोखा नहीं देता। तो गाइस इसे हमें अपनी स्टडीज़ के लिए अप्लाई करना है, अपने बिजनेस के लिए अप्लाई करना है और अपनी लाइफ के अंदर ग्रेट अचीवमेंट्स लाने के लिए पैदा करना है। सिर्फ आपको करना क्या है, रात को सोने से पहले आप जितने बजे भी उठना चाहते हैं, चाहे आप 4 बजे उठना चाहते हैं, 5 बजे उठना चाहते हैं, आपको रात को सोने से पहले अपने आप को 10 बार बोलना है कि मुझे 4 बजे उठना है, मुझे 4 बजे उठना है, मुझे 4 बजे उठना है। और ये सभी कमांड्स आपके ब्रेन तक जाएंगी और आपका ब्रेन, आपका सबकॉन्शियस अलार्म आपको 4 बजने से कुछ मिनट पहले ही उठा देगा। मैं इस अलार्म को पिछले 10 साल से यूज़ करता आ रहा हूँ और हमेशा जो अलार्म मैं मोबाइल पर सेट करता हूँ वो अलार्म तो हो सकता है किसी वजह से बैटरी लो हो जाए और वो अलार्म वर्क ना करे, पर ये जो सबकॉन्शियस अलार्म है ये हमेशा मुझे मदद करता है टाइम से पहले उठने के लिए। मैं ऑल ओवर इंडिया ट्रेवल करता हूँ। कभी मुझे सेशन के लिए 4 बजे उठना होता है, कभी 3 बजे उठना होता है, कभी 5 बजे उठना होता है। तो मैं रात को सोने से पहले अपने ब्रेन को बता देता हूं कि मुझे 3 बजे उठना है और ये 5 से 7 बार इसे मैं बताता हूं और आप मानेंगे नहीं कि मैं अपने डिज़ायर अलार्म से 5 या 10 मिनट पहले उठ जाता हूं। हमारा ब्रेन 2 ही टाइम पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है। पहला सुबह उठने के आधा घंटा बाद और रात को सोने से आधा घंटा पहले। तो जो स्टूडेंट्स सुबह जल्दी उठना चाहते हैं और अपनी स्टडीज़ को वो वैल्यूएबल टाइम देना चाहते हैं, अगर आप इस 1 घंटे को सही तरीके से यूटिलाइज कर लें तो आपकी लाइफ के अंदर ग्रेट अचीवमेंट आ सकती हैं। सुबह हमारा ब्रेन बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड रहता है, बहुत ज़्यादा फ्रेश रहता है और फुल कंसंट्रेशन के साथ किसी भी एक चीज़ के ऊपर अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पाता है। तो अगर आप सुबह जल्दी उठ पाएंगे तो इस फ्रेश ब्रेन को यूज़ कर पाएंगे, अपना कंसंट्रेशन क्रिएट कर पाएंगे, फोकस से अपनी स्टडीज़ की तरफ ध्यान दे पाएंगे और अपनी लाइफ के अंदर ग्रेट अचीवमेंट्स आप पैदा कर पाएंगे। गाइज ये था छोटा सा टिप सुबह जल्दी उठने के लिए और ऐसे बहुत सारे टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो इस चैनल को अपना प्यार और सहयोग देते रहिए। मैं ऐसे ही वीडियो आपके साथ शेयर करता रहूंगा। धन्यवाद। गॉड ब्लेस यू।